मोक्ष जो है वो तरह तरह से लोग जानते हैं। सेल्फ रियलाइजेशन जो है ये मोक्ष ही है। सारे संसार की जो विपदा है, तकलीफ है, वो इसलिए है क्योंकि हम अंधकार में, अज्ञान में है। जब वो अज्ञान छूट जाता है तब हम मोक्ष में आ गए। लेकिन सेल्फ रियलाइजेशन आने के बाद भी मनुष्य को स्थिर होना चाहिए। प्रथम तो वो निर्विचार होता है, जिसे कहेंगे निर्विचार समाधि। क्षण में हो सकता है, तत्क्षण होता है। तत्क्षण रामदास स्वामी से पूछा गया कि कितनी देर लगती है कुंडलिनी के जागरण को, तो उन्होंने कहा तत्क्षण, पर उसका लेने वाला और करने वाला होना चाहिए। ये दो चीजें। अब दूसरी बात है कि जब आप, कोई लोग ऐसे भी हैं कि उसी वक्त वो निर्विकल्प में भी चले जाते हैं, उनको शंका ही नहीं रह जाती। फिर निर्विकल्प समाधि आ जाती है, उसको आपको प्राप्त करना है। जब निर्विकल्प में आने के बाद फिर आगे की बात आपको सोचना चाहिए। एकदम से ही आप कहें कि हम एकदम से ही परम हो जाएं, तो ऐसा नहीं होता है। जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं उतना ही होगा, पर निर्विकल्प में आते ही आप अपने ही आप ढलने लग जाते हैं। उस वक्त जिस वक्त आपके बंधन टूट गए तभी आप मोक्ष को प्राप्त हो गए। लेकिन इस बंधन को टूटने के बाद आप कहाँ तक आप पहुंचते हैं ये आगे का रास्ता है, पर मोक्ष तो हो गया। तो जब कुंडलिनी चढ़ती है तो अगर विभिन्न उसमें आवाज आ रही है तो कोई ना कोई रुकावट है, तब आ सकती है आवाज। इसी प्रकार किसी किसी में गर्मी आ जाती है, किसी किसी की कुंडलिनी बार बार नीचे गिरती है, पर ऐसी कोई विपत्ति की चीज नहीं आती। पर जब कुंडलिनी उठती है तब बहुतों को सुगंध भी आता है, क्योंकि कुंडलिनी जहाँ बैठी हुई है वो, मैंने आपसे बताया, पृथ्वी तत्व से बना हुआ है। और पृथ्वी का जो कॉजल है, उसका जो तत्व है वो सुगंध है, इसलिए सुगंध आती है जब कुंडलिनी उठती बहुतों को, और ऐसे भी सुगंध आती है बहुतों को जब वो पार हो जाते हैं। पर इसका मतलब ये है कि जैसे आप यहाँ से एयरपोर्ट जाना है, आपको प्लेन पकड़ना, समझ लीजिए, तो इधर उधर सब चल ही रहा है, लेकिन आप तो इस चीज में कि भाई किस तरह से वहां पहुंच जाए, तो ये सब साइड में कुछ न कुछ होते रहता है। पर ये आवाज आना कोई बड़ी अच्छी स्थिति नहीं है। इसका मतलब है कि चक्रों में कुछ रुकावट है।